हेलो फ्रेंड्स, तो कैसे हैं आप सब। आज हम बात करेंगे कि अगर आपके मोबाइल का स्पीकर ख़राब हो गया या आपके मोबाइल के स्पीकर में से आवाज़ बहुत कम आती है, मोस्टली डस्ट की वजह से आपके स्पीकर से कभी कभार आवाज़ का बहुत कम आती है और आप अपने स्पीकर्स की आवाज़ को बढ़ाना चाहते हैं। सिंपली आपको प्ले स्टोर के ऊपर आना है और यहाँ पे आपको सर्च करना है वॉल्यूम बूस्टर। सर्च करने के बाद आप यहाँ पे स्क्रॉल करेंगे तो आपको एक ऐप नज़र आएगी, ये वाली। इस ऐप की आइकन देखने आपने ये वाली ऐप इंस्टॉल करनी है और क्या ऐप इंस्टॉल नहीं करनी। इंस्टॉल करने के बाद आपने इसको ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आएगा। अब आप यहाँ से अपने मोबाइल की आवाज़ को बढ़ा सकते हैं। जैसा कि देखें, ये 100%, 125%, 150%, 170% तक भी कर सकते हैं। आप 150% पे ही रखें, 175% पे ना करें और मैक्स पे ना करें। ऐसा करने से हो सकता है कि आपके मोबाइल का स्पीकर ख़राब हो जाए। तो आज की वीडियो अच्छी लगी तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। शुक्रिया।